સંઘ પ્રદેશ દમણમાં પ્રધાનમંત્રી આવાસ યોજના શહેરીનો લાભ લેવા માટે દમણ નગરપાલિકાના પ્રમુખ અશ્વિભાઈ દમણિયાએ લોકોને અપીલ કરવામાં આવી છે આ યોજનામાં બે જુદી જુદી યોજનાઓ છે જેનો લાભ લેવા માટે જણાવવામાં આવ્યું છે આવાસ યોજના મેળવવા માટે કેન્દ્ર સરકાર દ્વારા અઢી લાખ રૂપિયા અને સ્થાનીય પ્રશાસન દ્વારા મળી કુલ ચાર લાખ ત્રીસ હજાર જેટલી રકમ घर बांधा आप लाभ दमण शहरी विस्तार में रहता लोगों द्वारा लेन टू हाउसिंग फॉर ऑल मिशन मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग एंड अर्बन अफेयर्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया खास करके हमारे यशस्वी प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का सपना था कि सबका एक आशियाना होना चाहिए एक घर होना चाहिए और उन्होंने प्रण लिया था कि हिंदुस्तान में किसी जरूरतमंदी क्यों आवाज़ दिलाएंगे और बहुत जन को आवाज़ दिलाए और आवाज़ जारी भी है दमन में एक और मुहिम चलाई हमने और सभी वार्ड्स में गए हैं हमारे आदमी भी जा रहे हैं बैंकलेस भी बांट रहे हैं आवास योजना में दो स्कीम्स है एक बीएलसी एल सी लैंड कंस्ट्रक्शन और एएचपी घर अफोर्डेबल हाउसिंग पार्टनरशिप बीएलसी जो है जिसकी भी लैंड हो उसको इमीजिएटली ईजी प्रोसेस है इमीडिएटली हम लोग प्रोसेस करके 30 टू 45 फाइव स्क्वायर मीटर्स का घर बना देंगे और खुशी की बात यह है कि पहले ढाई डेढ़ दे, दे, लाख सेंट्रल गवर्नमेंट से फंड आता था, था अभी हमारे पास ढाई लाख का फंड आ गया है और पचास हज़ार बेनिफिशरीज से लेते थे और हम 129 ट्वेंटी नाइन ग्रांटी नेड हम लोग देते थे जो जो पहले कॉस्टिंग में तीन तीन लाख उनतीस में एक घर बन जाता था अभी वो डेढ़ लाख से ज़्यादा करीबन साढ़े चार पाँच लाख तक कम कर हम बना सकेंगे ऐसी मेरी मान्यता लेकिन उसके लिए आपके पेपर्स डॉक्यूमेंट्स लैंड के डॉक्यूमेंट्स देना चाहिए और एप्लीकेशन करना है यहाँ पे और आपके पास कोई घर नहीं होना चाहिए और अगर नहीं होगा तो ये सरकार आपको घर बना के देगी आपके ज़मीन पर ही दूसरा अगर आपके पास ज़मीन नहीं है क्योंकि मेरे पास बहुत सारी शिकायत आती है रिक्वेस्ट आती है कि हमारे पास ना ज़मीन है ना घर है हम लोग चाली में या कहीं पे ऐसा गुजारा रेम से रेम भी गुजारा करते हैं तो इन लोग को माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ कि आप अपना अपना एनरोलमेंट चालू करा दीजिए कोई लोग बोलते हैं हमने पहले किए हैं पहले किए होंगे आपको लेकिन अभी ये नई स्कीम है पहले की कि, जो किए थे उस उसमें से किसी ने ले लिया होगा नहीं चाहिए होगा या कोई छोड़ के चले गए होंगे दमन या कुछ होगा वंस अगेन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप नए रीत एनरोलमेंट कर दो हमारे पास ए में 134 ऑलरेडी एप्लीकेशन्स आ चुकी है बी में पाँच ही एप्लीकेशन आ चुकी है तो बी में इजी है ए में क्या होता है कि सरकार लैंड आइडेंटिफाई करती है और वहाँ पे बना के देती है लेकिन हमारे पास सक्षम एप्लीकेशन आनी चाहिए तो हम स्कूल उठी नहीं करेंगे फिर हम बना के आपको दे देंगे तो आपका एक तो डॉमीसाइल होगा तो अच्छा है इनकम सर्टिफिकेट तीन लाख के नीचे होनी चाहिए और आधार कार्ड कंपलसरी है अगर आपकी हैद है तीन लाख के फैमिली इनकम होनी चाहिए आपका बेटा कमा रहा है बेटी कमा रही है बीवी कमा रही है और आप भी कमा रहे हैं या तो हो सकता है एक ही जन कमाते हैं वो लेकिन जो हैड ऑफ़ द फैमिली है ना वो फीमेल के नाम पे हम लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि उनको ये योजना फीमेल के नाम पे हो इसमें आपको कुछ नहीं करना है ये एप्लीकेशन दे देना है लेकिन एक बात का ख्याल रखूंगा खाली खाली एप्लीकेशन मत करना अगर आपका घर है आपकी इनकम है और आपके आपका डोमिशन सर्टिफिकेट नहीं है आपके पास तो अप्लाई मत करना अगर आप रियल ज़रूरतमंदों की कोई स्क्रूटी नहीं होगी पोर्टल में रखा जाएगा और आपको घर बना के दिया जाएगा तो अगर आपको घर चाहते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ आप आज ही एनरोलमेंट करा दीजिए हमारे नगर पालिका में विजय भाई है विजय भाई को आप मिलिए वो आपको गाइड करेंगे और हमारे कर्मचारी भी है हमारे सुपरवाइजर्स भी हैं वो भी आपको देंगे ये जो हमारे पास टैम्फ्लेट्स हैं हमने बातें है ये वाले प्रधानमंत्री का आवास का प्लीज़ इसका लाभ ले लीजिए इसका लाभ ले लीजिए हमने दिए हैं लेकिन इसको रखना नहीं इसको समझना और जो भी ज़रूरतमंद हो उस प्लीज़ एनरोलमेंट करा दिए आने वाले टाइम में हम लोग आवास बनाने जा रहे हैं और देने भी जा रहे हैं धन्यवाद દમણની જનતા માટે ખુશ ખબર ઈ નેસરવાનજી એન્ડ કંપની પેટ્રોલ પંપની બીજી શાખા ચેકપોસ્ટ પાસે એટલે કે કોસ્ટલ ચાર રસ્તા પર આવેલા ઘડિયાળ નજીક મોટી દમણ ખાતે શરૂ થઈ ચુકી છે હવે આપને સીએનજી ભરાવા માટે દમણ છોડી અન્ય રાજ્યમાં જવાની જરૂર પડશે નહીં નાની દમણ ખાતે આવેલા ઈ નેસરવાનજી એન્ડ કંપની પેટ્રોલ પંપ આપના માટે લાવ્યા છે સીએનજી પંપની સુવિધા ઈ નેસરવાનજી એન્ડ કંપની પેટ્રોલ પંપ કાર્યક્ષમતા સગવડતા અને ઇકો ફ્રેન્ડલીનેસ પર ધ્યાન કેન્દ્રિત કરીને ઉચ્ચ સ્તરની ઇંધણ સેવાઓ પ્રદાન કરે છે. દમણના મધ્યમાં સ્થિત અમારી આધુનિક સુવિધા તમારા વાહન માટે સ્વચ્છ અને કાર્યક્ષમ ઊર્જા સુનિશ્ચિત કરીને પેટ્રોલ, ડીઝલ અને સીएनजी ના વિકલ્પો પ્રદાન કરે છે. અમારો સમર્પિત સ્ટાફ ઝડપી અને મૈત્રીપૂર્ણ સેવા પ્રદાન કરે છે. તો આજે જ અમારા પંપની મુલાકાત લો. અમારું સરનામું છે ઈનેરવાનજી એન કંપની પેટ્રોલ પંપ, રાજીવ ગાંધી સેતુની સામે, દમણ સિટીમાં. અને અમારી બીજા શાખાનું સરનામું છે ઈ નેસરવાનજી એન્ડ કંપની પેટ્રોલ પંપ બામણ પૂજા કોસ્ટલ હાઇવે ચાર રસ્તા પર આવેલા ઘડિયાળ નજીક બામણ પૂજા ચેકપોસ્ટ પાસે મોટી દમણ તો રહસ્યની જુઓ છો સીમલેસ પર્યાવરણીય રીતે સભાન બળતણ અનુભવ માટે ઈ નેસરવાનજી એન્ડ કંપની પેટ્રોલ પંપ પસંદ કરો જે તમને અને તમારા વાહનોને હંમેશા ચાલતા રાખશે દમણ પ્રખ્યાત યલ્પ જે છેલ્લા વીસ વર્ષથી મોટી દમણ કાર્યરત છે જ્યાં તમને સેનિટરી વેર ટાઈલ્સ ફેન્સી સીપી બાથ ફિટિંગ પીવીસી પાઇપ ફિટિંગ વોટર એન્ડ પ્લાયવુડ વગેરે